हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास रॉयल एनफील्ड की इंटरसेप्टर 650 आई थी भाई, जिसका हेड लीकेज था। हमारे यहाँ आई थी। कस्टमर बोल रहे थे मेरी गाड़ी सिंगल प्लग पे स्टार्ट नहीं हो पा रही है, तो हमने फिर इसका हेड उतार के देखा तो भाई उसका चारों का चारों वाल जो है लीकेज था। और ये रहा इसका टाइमिंग मिलाने का टूल्स, जो हमने उसको टॉप पे करके इस टूल्स को डाल दिया है। टाइमिंग पे पूरा पिस्टन है अपना। इस बेसिक इसमें 2 पिस्टन होता है इसीलिए इस टूल्स का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। थोड़ा गाइस मेरे को खांसी हो गया था, इसलिए खांसी आ रहा था मेरे को। फिर वॉच इसका चारों वाल है, जो कि भाई एक साइड 4 एक साइड 4 वाल रहता है। तो जब आप लोग देख पा रहे हैं चारों वाल किस तरह से लीकेज किया है हमारे यहाँ जो गाड़ी आई है, ये देख रहे हैं वाल इस तरह से पेट्रोल डालें, चारों साइड से लीकेज हो रहा है इसमें।